I'm Devarshi Vyas and today we are discussing about Carnot's heat engine. Carnot heat engine है क्या, उसके बारे में बात करने वाले हैं। एसवाईबीएससी के स्टूडेंट्स ने कुछ कहा कि कार्नोट साइकिल जो उसका वर्क है, उसकी एफिशिएंसी है, उसका पूरा डेरिवेशन हमें सीखना है। तो उसको सीखने से पहले हमें मुझे ऐसा लगा कि कार्नोट हीट इंजन अगर वो सीख जाए तो कार्नोट साइकिल को हम पूरी तरीके से समझ पाएंगे। उसका वर्क कैसा है, कौन सा वर्क किस में है। अगर हमें कार्नोट हीट इंजन एक बार मगज में बैठ गया देन कंप्लीट इट। देन कार्नोट हीट इंजन है क्या, तो हम उसे ऐसे भी मान सकते हैं कि कार्नोट हीट इंजन एक पूरी तरीके से रिवर्सिबल इंजन माना गया है। क्यों रिवर्सिबल माना गया है, क्यों, तो उसका आंसर हम लास्ट वीडियो के लास्ट में दे देंगे। तो इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी होगी। कार्नोट हीट इंजन को आइडियल इंजन कहा जाता है और आइडियल इंजन के लिए हमें ऐसा बनाना है कि उसकी पूरी तरीके से हम उसका वर्किंग जो भी है वो देखेंगे। कोई भी इंजन अगर हम बनाएंगे तो उसके लिए 3 चीजें आवश्यक है। कौन कौन सी, तो पहली चीज उसका सोर्स, उसका सिंक, और थर्ड वन एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट इट्स वर्किंग सब्सटेंस। किसी भी इंजन के लिए 3 चीजें मायने रखती है। हमें जानना ये है कि इसकी वर्किंग सब्सटेंस कौन सी। हम कोई भी रख सकते हैं, गैस मिक्सचर, वी कैन यूज एज वाटर और एनीथिंग, हम इसका वर्किंग सब्सटेंस रख सकते हैं। ओके, कार्नोट हीट इंजन को मैंने ये जो पॉइंट है वो 11th-12th साइंस के बच्चों को भी अच्छा लगेगा और उनको भी वटाई में आता है, तो वो भी ये वीडियो प्रीफर कर सकते हैं। तो वो उसको मैंने 5 अलग अलग सेक्शन में डिवाइड कर दिया है, ए, बी, सी, डी और ई। अगर हम देखेंगे इस सेक्शन के अंदर तो हमें तुरंत ही पता चल जाएगा कि कार्नोट साइकिल कैसी बनेगी अथवा उसकी साइकिल है कैसी। कार्नोट साइकिल कुछ है नहीं, वो एक ऐसी हीट इंजन पर से जो उसका वर्क है, प्रेशर और वॉल्यूम का हमने जो ग्राफ प्लॉट किया है, बस उसी को ही कार्नोट साइकिल बोलते हैं। ओके, तो देखते हैं इसके लिए कार्नोट हीट इंजन। कार्नोट हीट इंजन को मैंने यहाँ पर बताया गया है कि वो कुछ इस तरीके से दिखेगा। उसके लिए हमें पहली ये बात ध्यान रखनी है, उसकी 3 तरफ, मतलब ये पूरा एडियाबेटिक प्लॉट में चाहिए। तो इसकी 2 कोर, इसका पिस्टन वो भी एडियाबेटिक होगा, और लास्ट जो भी है नीचे वाला जो भी, वहां पर हमने एडियाबेटिक स्टैंड रखा है। तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा कि ये पूरी तरीके से एक एडियाबेटिक पॉइंट हो जाएगा। तो ये हमारी ए पोजीशन हो गई। अब क्या करते हैं कि हम इसका जो भी वर्किंग सब्सटेंस है उसको, मतलब ये तीनों तरीके से, और हाँ मेन चीज ये रहेगी कि पिस्टन जो भी है वो हमें फ्रैक्शन लेस लेना है। क्यों फ्रैक्शन लेस लेना है, क्योंकि हमने जब इरिवर्सिबल प्रोसेस की पढ़ाई की थी तब हमने देखा था कि इरिवर्सिबल प्रोसेस में फ्रैक्शन का भी उतना ही मायने रखता है। हमें रिवर्सिबल प्रोसेस चाहिए अभी के लिए, तो हमें ये पिस्टन जो भी है ऐसा, वो पिस्टन हमें पूरी तरीके से फ्रैक्शन लेस ही होना चाहिए, इसलिए। ओके, तो ये हमारा पहला स्टेज जो भी है वो हो गया, सेक्शन ए। जो सेक्शन ए है पिस्टन, उसके अंदर मैंने वर्किंग सब्सटेंस रखा है, पूरी कोर कैसे होगी, एडियाबेटिक, और उसका स्टैंड भी हम कौन सा यूज करेंगे, एडियाबेटिक का स्टैंड। सेकेंड वन, जो हम ए से बी तक जाएंगे तो हम उसके अंदर एक सोर्स रखेंगे जो T1 टेम्परेचर पर होगा। तो T1 टेम्परेचर पर सोर्स है हमारा। तो आप ये देखिए कि सोर्स क्या करता है कि T1 टेम्परेचर, तो ये Q1 टेम्परेचर, मतलब Q1 हीट इसको वर्किंग सब्सटेंस को देगा, वो हीट को एब्जॉर्ब करेगा, और ये हमारी प्रोसेस कौन सी हो जाएगी अब, आइसोथर्मल। तो क्या होता है कि ए के अंदर, चलो ऐसा एजम्पशन करके चलते हैं कि इसका प्रेशर P1 और इसका V1 है, बी का कितना होगा जब इसने एब्जॉर्ब करा तब, तो चलो मान लेते हैं कि P2 और V2। अगर हम आगे चलते हैं कि जो भी सोर्स है
उसको हम निकाल देते हैं और हम उसकी जगह पर फिर से एडियाबेटिक स्टैंड को ही रख देते हैं। तो ये कौन सी प्रोसेस हो गई? एडियाबेटिक प्रोसेस। एडियाबेटिक प्रोसेस में T1 को निकाल दिया तो पूरी तरीके से आप देख सकते हैं पहले एक ही तरह ही ये हो गई, पर इसमें चेंजेस है। देखिए ये वर्किंग सब्सटेंस है वो थोड़ा बढ़ गया है, वो जो पिस्टन है वो अब चल रहा है। तो ये क्यों हुआ भाई? तो वो अब जो वर्किंग सब्सटेंस है हमारा, उसने जो Q2 हीट को एब्जॉर्ब किया था उसकी वजह से वो एक्सपांड हो रहा है अपने आप ही। ओके, देन C से हम D तक जाएंगे तो क्या होता है? एडियाबेटिक में से आइसोथर्मल प्रोसेस। आइसोथर्मल प्रोसेस जो है, क्योंकि हम एडियाबेटिक वाला जो स्टैंड है हम निकाल देते हैं और T2 सिंक रख देते हैं। जो T2 टेम्परेचर वाला है उस सिंक को रख देते हैं और वो क्या करता है कि जो हमारी जो भी प्रोसेस है उसमें से Q2 हीट को एब्जॉर्ब करता है। ओके, तो अथवा यह भी कह सकते हैं कि हमारा वर्किंग सब्सटेंस Q2 हीट एमिट कर देता है। ओके, तो ये एब्जॉर्ब कर ये धीरे धीरे आप देख सकते हैं C से D का पिस्टन देख सकते हैं कि धीरे धीरे नीचे आ रहा है। थोड़ी देर D पोजीशन पर रखते हैं, उसके बाद क्या होता है हम आगे ले जाते हैं इस प्रोसेस को और वो E तक आ जाता है। मतलब जैसे ही C में किया था वैसे ही E में होगा। तो हम जैसे ही इसको छोड़ देंगे वैसे ही वो धीरे धीरे नीचे आने लगेगा और जो हमारा E प्रोसेस है, मतलब इसको फिर से हमने एडियाबेटिक बना दिया। कहां से? D से E तक। तो ये कैसा हो जाएगा? जैसा हमारा E पोजीशन जो है वो एक ही तरह ही हो जाएगा। तो वो दोनों पोजीशन सेम हो जाएंगे। जो भी A है जो भी E है बोथ विल बी सेम। तो फिर से समझ लेते हैं कि क्या होता है कि एडियाबेटिक स्टैंड रखता है। एडियाबेटिक स्टैंड पूरी तरीके से एडियाबेटिक प्रोसेस है, मतलब नहीं तो कुछ टेम्परेचर लेगा नहीं देगा और फ्रैक्शनलेस पिस्टन लेना है। ओके, बी के अंदर क्या करता है? T1 टेम्परेचर का, मतलब हमने सोर्स जो रखा है वो हीट देगा, मतलब सोर्स अपने आप से वर्किंग सब्सटेंस को एमिट करेगा और वर्किंग सब्सटेंस क्या करेगा? उसको एब्जॉर्ब करेगा Q1 को। उसके बाद क्या होता है वो B से C तक एडियाबेटिक प्रोसेस लेते हैं। तो उसमें क्या होता है वो अपने आप ही एक्सपांड मतलब फ्रीली एक्सपांड होते रहता है। फिर क्या होता है कि हम उसको निकाल देते हैं, मतलब सिंक लेते हैं T2 टेम्परेचर, मतलब यहाँ पर C से D में कौन सी प्रोसेस होगी? आइसोथर्मल प्रोसेस। और उसमें क्या होगा कि पिस्टन धीरे धीरे अपनी पोजीशन पे आना स्टार्ट हो जाएगा। तो वो क्या करेगा? Q2 टेम्परेचर वर्किंग सब्सटेंस क्या करेगा? सिंक को देते रहेगा और उसके बाद क्या होता है कि D से E एडियाबेटिक प्रोसेस। तो E और A बोथ विल बी सेम, एक की तरह ही आ जाएगा। इस पर से हमें पता चला कि जिस तरह से हमने स्टार्ट किया था वो पूरी तरह, मतलब कि A से स्टार्ट किया था तो पूरी तरह B C D E करके, मतलब E जो है वो एक ही जगह, मतलब पूरी साइकिलिंग के दौरान ही आया। तो कार्नोट साइकिल कैसी है? रिवर्सिबल इंजन क्यों कहा जाता है? क्योंकि वो एक साइकिल की फॉर्म में काम करता है। ओके, तो हम देख लेते हैं कार्नोट साइकिल है क्या और उसके बाद हम इस वीडियो को खत्म करते हैं, क्योंकि कार्नोट साइकिल नेक्स्ट वीडियो के अंदर देखेंगे। चलिए देखते हैं कार्नोट साइकिल। यहाँ पर प्रेशर वॉल्यूम उसके ऊपर ही देखना है। तो देखते हैं हमारी ए पोजीशन जो है उसको, तो उस पर हमने प्रेशर वॉल्यूम कितना रखा है? P1 V1। ओके, तो वहां पर से हम B तक चाहेंगे तो ये कौन सी प्रोसेस हमने रखी है? आइसोथर्मल। और आप देख सकते हैं कि ये जो भी है A से B तक वो प्रेशर और वॉल्यूम कितना चेंज होता है? तो P2 V2, P1 से P2 तक, V1 से V2 तक। तो ये आइसोथर्मल और इसका वर्क हम आइसोथर्मल प्रोसेस की तरीके से एक्सपांड करेंगे। ओके, नेक्स्ट में देखते हैं। और ये क्या होता है कि इसके अंदर T1 टेम्परेचर का हमने यूज किया और Q1 हीट को एब्जॉर्ब हुआ होगा। ओके, देन हम इसको एडियाबेटिक प्रोसेस, मतलब B से C तक का हम देख सकते हैं। B से C एडियाबेटिक प्रोसेस है। ओके, तो यहां से B से C तक
तो उसमें कितना एजम्पशन कर लेते हैं कि P3 V3 प्रेशर वॉल्यूम में चेंज हुआ है। अब क्या होता है कि हम सिंक देते हैं, देखो C से D में, है ना, आइसोथर्मल प्रोसेस। तो वहां पर हमने इसको P4 V4 एजम कर लेते हैं। तो चलिए एक कैसा होता है कि ये पूरी तरीके से धीरे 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 ऊपर आता रहेगा और ये आइसोथर्मल प्रोसेस की तरह ही वर्क करेगा। कौन सा टेम्परेचर का यूज किया है? T2। कितना हीट को एब्जॉर्ब हुआ होगा? Q2। ओके, देन क्या होता है, ये आप देख सकते हैं D से E, या फिर से ये A ही पोजीशन में आएगा, तो वो एडियाबैटिक प्रोसेस है हमारा। तो यहाँ पर D में लिखना मैं भूल गया कि कितना प्रेशर 4 लिखा है ना, P4 V4। तो ऐसा कार्नोट साइकिल है कि A से B तक जाएगा जो आइसोथर्मल है, B से C एडियाबैटिक प्रोसेस है, C से D कौन सा है हमारा आइसोथर्मल प्रोसेस, मतलब वहां पर सिंक यूज हुई है, और D से A ये यहाँ पर क्या होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस। आई होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल। अगर कुछ नहीं समझ आता है आप कमेंट्स कर सकते हैं मुझे, और मुझे आप व्हाट्सएप करके भी बता सकते हैं कि ये भी आपको नहीं समझ है, तो वो मैं आपको समझा दूंगा। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम कार्नोट साइकिल जो भी है कैसे यूज होती है, कैसे हम उसका पूरा एक्सपेंड करते हैं, वो हम देखेंगे। ओके, आई होप यू अंडरस्टैंड वेरी वेल, एंड प्लीज like, share and subscribe my channel. Thank you very much.